हम लोग ललित बिहारी मंदिर। इधर से ये जो है ये जा रहा है पूरा मोरकुटी को रास्ता। जंगल, पर्वत, पूरे पर्वत के ऊपर चढ़े, पूरा शहर दिख रहा है, पूरा ये गांव दिख रहा है, गहवर गांव। ये देखिए पर्वत, चट्टानें। ये गांव मोरकुटी आ गए हम लोग। ये मोरकुटी है पूरा। हम लोग जो है मोरकुटी में आके हम लोग ने दर्शन कर लिए, और जो कि अंदर कैमरा अलाउड नहीं था, इस वजह से दर्शन करके आए हैं। बाहर ये देख सकते हैं पूरा जो है ये मोरकुटी मंदिर है। यहाँ पे मोर बने थे कृष्ण जी। और वो जो है कैमरा इधर लाइए जरा, कैमरा वूमन, वो है मानगढ़। इधर नीचे है ये बिल्डिंग दिख रही, ये है गहवर कुंड, और ये मोरकुटी। अब हम लोग जा रहे हैं नीचे। मोरकुटी से दर्शन हो गए तो जा रहे हैं नीचे, पहाड़ से नीचे उतर के गहवर कुंड। ये शाम भी हो रही है। क्या मस्त माहौल है। चलो बस। गहवर वन, ये आया बंदा फोन लेने। आओ ले फोन। ये आ गया गहवर वन। श्री राधा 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 राधा, श्री राधा राधा महाराज। राधा राधा राधा। ये गहवर वन है पूरा। राधा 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 श्री राधा राधा। ये चीज अपनी खत्म करनी है क्या? टाइम से एक ही जगह पे। श्री राधा श्री राधा श्री राधा। ये सब गोपियाँ हैं, ऐसा कहते हैं। अरे आओ, इधर भी पेड़ है। ये देखो, ये पूरा जो है कितना सुंदर है। पूरा बोगनविलिया जो है, गुलाबी गुलाबी जो बोगनविलिया होता है, सुंदर लग रहा है। हम लोग जा रहे हैं माँ मंदिर ऊपर चढ़ाई पे।
जग तोर हरिओ रंग हरी लाज रात मान लो बरसाना की शाम मान मंदिर के ऊपर वाले फ्लोर से। ये देखिए पूरा बरसाना अपना गैबर वन। ये कार वो खड़ी है ये मैदान के पीछे। ये ऊपर है, ऊपर जाने के लिए गेट बंद हो चुका है। पिछली बार हम लोग चले गए थे। 7 बज रहा है, सब मंदिर के पट द्वार बंद लगभग हो ही रहे हैं, जो कि अंधेरा हो रहा है। और हम लोग भी निकल रहे हैं अब यहाँ गैबर वन से। अब होटल में रूम में जाएंगे, खाना वाना पैक करा के वहीं खा पिएंगे जो खाना। और ये बरसाना गैबर वन की पिंक शाम कुंटो खड़ी है परिक्रमा मार्ग में। चलने की तैयारी करते हैं। ये और खीरा लेते हुए मारो प्यारो बरसानो, मेरो प्यारो बरसानो गेट है। और खीरा यहाँ से लेते हुए, खीरा रात में खाने के लिए का इंतजाम हम लोग ने कर लिया है। यहाँ पे 2 थाली पैक कराई है, एक इको थाली और एक छोटी थाली। एक 100 की थी, एक 200 की थी। 300 में 2 थाली। वाह वाह, मज़ा आ गई। वो गाड़ी खड़ी है और 2 थाली और 2 रसमलाई ले ली है। लड्डू गोपाल के लिए भोग भी लगना है। तो अब चलते हैं होटल तरफ। और हम लोग जा रहे हैं मंगला करने बरसाना धाम। सुबह की मंगला आरती राधा रानी मंदिर में 5:15 हो रहा है। देखिए कितने बजे तक पहुँचते हैं। मिलते हैं ऊपर।